दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि काफ़ी दिनों से हम जो पार्ट मंगवा रहे थे, हमारे कुछ पार्ट ऑनलाइन आ रहे थे, कुछ पार्ट हमने ऑफलाइन जाके खरीदे क्योंकि अपना पीसी बिल्ड में हम यूज करने वाले हैं। तो समय तो लग गया काफ़ी, लेकिन सर्च करने के बाद हमें बजट प्राइस में हर पार्ट अवेलेबल नहीं मिल रहा था, तो हमें काफ़ी सर्च करना पड़ा ऑनलाइन, और प्लस साथ ही साथ हम ऑफलाइन मार्केट में भी काफ़ी सर्च किए। देन उसके बाद में हमें बजट प्राइस देखने को मिले, और साथ ही साथ बजट प्राइस के साथ ही साथ हम कुछ कंपोनेंट बाई किए ऑफलाइन भी और कुछ कंपोनेंट बाई किए ऑनलाइन भी। तब जाके हमारा पीसी बिल्ड कंप्लीट हुआ। जो सारे के सारे कंपोनेंट हमने मंगाए हुए थे, सारे कंपोनेंट पैक करेंगे। पैक करने के बाद देन हम चलेंगे एक पीसी शॉप पे, जो हमारे मित्र हैं लखनऊ में नाजा में, उन्हीं की शॉप है। वहीं पे चल के अपना हम पीसी बिल्ड करेंगे, क्योंकि इतना महंगा पीसी अगर जो हम शॉप पे बिल्ड करेंगे, कुछ कंपोनेंट कम पड़ जाएंगे तो शायद यहाँ पे तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन वहीं पे अगर जो हम शॉप पे रहेंगे तो जो पार्ट कम पड़ेंगे, छोटे से छोटे लगा के मान के चलिएगा, जो कोई स्क्रू ड्राइवर कम पड़ गया, कोई पेंच कम पड़ गया, या कोई सॉफ्टवेयर कम पड़ गई, या बाय द वे कहीं कैबिनेट को सेट करते समय कोई भी कंपोनेंट कम पड़ जाता है, तो हमें वहीं पे एग्जैक्ट मिल जाएगा। तो सिंपली से मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें हमने कौन कौन से पार्ट यूज किए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने प्रोसेसर की। तो प्रोसेसर जो हमने इसमें यूज किया है वो Ryzen 9 3900X अपने पीसी बिल्ड में हमने यूज किया है। और दूसरी बात करें अगर जो अपने हम मदरबोर्ड की, तो मदरबोर्ड हमने यूज किया है MSI की तरफ से आने वाला बहुत ही जबरदस्त मदरबोर्ड X570 कार्बन विथ वाईफाई, जो बहुत ही जबरदस्त फीचर के साथ आता है। ये हमने मदरबोर्ड यूज किया है। तो इसमें हमने रैम यूज की है, वो रैम G-Skill की 8GB की हमने रैम यूज की है, जो कि DDR4 है। इस 16GB की किट हमने यूज की है, जो 8-8GB की 2 स्टिक हैं, जो कि 3600 मेगाहर्ट्ज की है, जो कि बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस हमें प्रोवाइड कराएंगी। बात करते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट हमने यूज किया है वो हमने SSD यूज किया। SSD हमने यूज की है XPG की, जो कि 500GB की 2 हमने SSD यूज की है अपने पीसी बिल्ड में, जो कि रीड एंड राइट की बात करें अगर जो, तो रीड एंड राइट स्पीड उसकी 7000 Mbps है, कि काफ़ी इनफ है हमारे लिए, जो हमारे पीसी के लिए काफ़ी इनफ है, जो अच्छी खासी स्पीड हमें प्रोवाइड करवा देगा। बात करें नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में, तो जो हमने यूज किया है कूलर मास्टर की तरफ से आने वाला PSU 850 गोल्ड, जो कि बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हमें देने वाला है हमारे पीसी बिल्ड के समय, और साथ ही साथ हमारे एडिटिंग और गेम रनिंग के समय बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हमें प्रोवाइड करने वाला है। अब बात करें अगर जो कैबिनेट की, तो कैबिनेट हमने जो अपने सिस्टम में यूज किया है, पीसी बिल्ड में जो हमने यूज किया है, वो एंड स्पोर्ट का बहुत ही ज़बरदस्त कैबिनेट है। बाकी की फुल डिटेल आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी। तो बात करें अपने मॉनिटर की, तो मॉनिटर इसमें हमने यूज किया है LG का अल्ट्रा गियर मॉनिटर, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हमें प्रोवाइड करने वाला है, जो कि हमने 32 इंच का मॉनिटर हमने यूज किया है अपने पीसी बिल्ड में। और जो AIO हमने यूज किया है अपने पीसी बिल्ड में वो है सिल्वर स्टोन का, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है और ट्रिपल फैन वेरिएंट में आता है। ज़्यादा डिटेल के लिए मैंने इसकी वीडियो बनाई हुई है। जो कंपोनेंट हमने पीसी बिल्ड में यूज किए हैं, इसकी फुल डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहीं पे आप क्लिक करके सिंपली से आप देख सकते हैं। हर एक कंपोनेंट की हमने फुल अनबॉक्सिंग की हुई है, कौन सा पार्ट में कितने का पड़ा हुआ है, कौन सा पार्ट कैसा दिखता है एक्चुअल में, और क्या क्या उसकी परफॉर्मेंस रहने वाली है, क्या क्या परफॉर्मेंस उसको हमें आगे चल के मिलेगी। और जो लास्ट बात तो हम बात करें अगर जो अपने कीबोर्ड की, तो कीबोर्ड जो हमने यूज किया है वो ट्रांसफॉर्मर्स की तरफ से आने वाला बहुत ही ज़बरदस्त RGB वेरिएंट में हमने लिया हुआ है, जो कि बजट रेंज में आपको मिल जाता है। उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं पे आप क्लिक करके एक बार उसकी फुल डिटेल अनबॉक्सिंग वीडियो देख सकते हैं, जो हमने कीबोर्ड अपने इस पीसी बिल्ड में यूज किया हुआ है। इसीलिए हम ग्राफिक कार्ड इसमें जो यूज किए हैं वो 1650, क्योंकि अगर 1650 सुपर अगर जो हम यूज करते तो हद से ज़्यादा कॉस्टली पड़ रहा था इस समय, क्योंकि जब बाइनिंग का टाइम चल रहा है, इतने टाइम भाई सारे ग्राफिक कार्ड बहुत ही कॉस्टली चल रहे हैं और बहुत ही महंगे हैं। जिसकी वजह से हम अपना बजट ग्राफिक कार्ड हमें उस समय मिल गया। उसका भी फुल डिटेल वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक था, वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं कि हमें कितने का एक्चुअल प्राइस में हमें कितने का ग्राफिक कार्ड पड़ा हुआ है, और अनबॉक्सिंग करने पे इसका कैसा लुक रहता है, कैसी इसकी परफॉर्मेंस है, हमने सारी बात की है उस वाली वीडियो में। तो ये भाई सारी बात हो गई हमारी पीसी कंपोनेंट की। तो चलिए अपना दिखाते हैं आपका ट्रैवलिंग, किस तरह से ट्रैवल करके हम पहुंचे लखनऊ, किस तरह से पहुंचे हम पीसी शॉप पे। तो चलिए फिर फटाक से पैक करते हैं अपने बैग और निकलते हैं अपने ट्रैवल।
नाजा मार्केट में हम लोग खड़े हुए हैं और ये हमारे मित्र हैं गुड्डू भाई। ये हमारे बड़े भाई हैं, यहीं पे हम आए हैं अपने पीसी को बिल्ड करवाने के लिए। भाई हमारा पीसी बिल्ड करेंगे। मैं भाई साहब का नंबर और शॉप जो है, शॉप कहाँ पे है, पूरा एड्रेस मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। मिलते हैं फिर वीडियो में। तो फाइनली भाई हम आ चुके हैं अपने बड़े भाई की शॉप पे। जो हमने आपको बताया था कि हम अपना पीसी बिल्ड करेंगे भाई की शॉप पे जाके। तो फाइनली आपको इससे पहले की वीडियो तो हम आपको दिखा चुके हैं कि कैसे हम किस तरह ट्रैवल करके आए हुए हैं बाराबंकी से लखनऊ नाजा मार्केट, जो ये हजरतगंज चौराहे से लगभग 500 मीटर के आसपास में है। तो मैं इसका भी यहीं का सीधा गूगल पे आपको इसका एड्रेस दे दूंगा, आप सीधा क्लिक करके शॉप पे आप आ सकते हैं। और प्लस मैं इसका एड्रेस भी गूगल
अपने चैनल पे ऐड कर दूंगा। आप सिंपली से आप आके यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। जो भी सामान आपको बाई करना हो सिंपली से आप बाई कर सकते हैं। तो आइए मिलवाते हैं आप अपने बड़े भाई से जो इस शॉप के ऑनर हैं। ये है हमारे भाई साहब, इस शॉप के हमारे ऑनर हैं। भाई साहब नाम बता दीजिए अपना। तलहा नाम है हमारा। तो भाई साहब ने नाम बता दिया है, तो इन्हीं की शॉप है। तो भाई साहब हमारा सिस्टम बिल्ड करेंगे। तो मैं भाई साहब का भी कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा अपने यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन लिंक में। आपको जो भी कॉन्फ़िगरेशन कंप्यूटर से संबंधित चाहिए होगी तो भाई साहब को आप कॉल करके सिंपली आप इनसे पता कर सकते हैं, आके यहीं पे अपना सिस्टम बिल्ड करवा सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो बिना किसी देरी के, और हमारे एक भाई साहब हैं, आप आ जाइए। तो ये हमारे भाई साहब हैं, अपना नाम बता दीजिए भाई साहब। अमन नाम है मेरा। तो भाई साहब का अमन नाम है। तो ये भी भाई साहब साथ ही में रहते हैं। अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं पीसी बिल्ड की और आपको दिखाते हैं कि कैसे हम पीसी बिल्ड करते हैं। और भाई साहब आपको इंट्रो देंगे कि कौन कौन से कंपोनेंट हमने यूज़ किए हैं पीसी बिल्ड करने के लिए। तो भाई साहब अब आपको इंट्रो देंगे। प्रोसेसर में हमने यहाँ पे यूज़ किया Ryzen 9 3900X। मदरबोर्ड में हमने यहाँ पे यूज़ किया MSI का MPG X570 गेमिंग प्रो कार्बन वाईफाई मदरबोर्ड। ग्राफिक कार्ड में हमने यहाँ पे यूज़ किया है कलरफुल का बैटल एक्स GeForce GTX 1650। रैम में हमने यहाँ पे यूज़ की है G Skill की Trident Z RGB 3600 मेगाहर्ट्ज़ पे इसकी फ्रीक्वेंसी क्लॉक्ड है और 8x2 की स्टिक हमने यहाँ पे यूज़ की है। NVMe SSD में हमने यहाँ पे यूज़ की है Expectrix की XPG की Expectrix S40G SSD Gen 3 SSD और इसकी स्पीड आपकी रीड 3500 MB पर सेकेंड की और आपकी राइट स्पीड इसकी 3000 MB की है। AIO में हमने यहाँ पे यूज़ किया सिल्वर स्टोन का PF360 mm का AIO। सप्लाई में हमने यहाँ पे यूज़ किए कूलर मास्टर की MWE गोल्ड 80+ वोल्ट पावर सप्लाई जो फुली मॉड्यूलर है। और कैबिनेट में हमने यहाँ पे यूज़ किया एंटी स्पोर्ट्स का आइस 511 MT कैबिनेट। काफ़ी पॉपुलर कैबिनेट है ये इस प्राइस रेंज में। और इसको आप भाई बिल्ड करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो आप बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। तो बस चलते हैं, बिल्ड करते हैं और दिखाते हैं आपकी आगे की वीडियो।
भाई फाइनली हमारा CPU असेंबल हो चुका है। तो हमने आपको बताया था कि CPU असेंबल हो रहा है हमारा, तो देख लीजिए भाई ने हमारे असेंबल कर दिया है CPU। अब बताइए भाई कैसे किया, क्या क्या काफ़ी आपको दिक्कत है? मशक्क़तों के बाद पीसी असेंबल हुआ और सबसे ज़्यादा जो कठिन चीज़ थी पीसी में वो इसमें 360 mm का AIO लगाने में हुई, क्योंकि इसमें कोई डिस्क्रीट ऊपर छत पे दे नहीं रखा रूफ टॉप पे कि आप 360 mm का AIO लगा सकें। यहाँ पे आप मैक्सिमम 240 mm का ही लगा सकते हैं AIO, और इसमें हम लोग ने 360 का लगा रखा है इन फ्रंट ऑफ कैबिनेट। तो काफ़ी दिक्कत हुई इसको लगाने में और काफ़ी केबल मैनेजमेंट में भी समय लगा। बाकी पीसी काफ़ी अच्छा असेंबल हुआ है। भैया ने RGB में कोई भी कमी नहीं की, RGB भर भर के इस पीसी में, जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं। और केबल मैनेजमेंट में भाई ने काफ़ी कुछ बताया इसमें असेंबल होते समय। तो सिंपली कैसे क्या असेंबल किया भाई ने, भाई बताएंगे हमारे। वो टेक्निकल चीज़ें हैं कि जो है आपका अंदर टर्बुलेंस ना हो बिल्कुल भी। पता है। हाँ चलिए तो कोई इसमें बात जो नहीं। है आपका टर्बुलेंस ना हो अंदर, उसके लिए जो है इनटेक और आउट, मतलब आपका जो है एग्जिट एग्जॉस्ट किधर से जो होगा एयर का, वो चीज़ देख के ही आपका जो है पूरा बनाया गया है ये CPU। और काफ़ी लाइक क्लीन बिल्ड है। अभी आप केबल मैनेजमेंट भी देखेंगे, साथ में जो है जैसे अमन ने कहा कि RGB भर भर के, और काफ़ी बैलेंस्ड रहेगा इनकी। तो अभी आपका डिस्क्रिप्शन रहेगा रिग का भी इसमें आपके वीडियो में आगे चल के, तो उसमें आप देखिएगा। थैंक यू वेरी मच। तो यही था भाई आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर जो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।